मित्रों, मैं विनोद हिंदुस्तानी एक बार फिर एक अनबॉक्सिंग वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और कमेंट भी दें। तो आज मैंने फ्लिपकार्ट से एक पानी वाला हीटर मंगाया है जो कि हेवल्स कंपनी का है। तो पैकिंग तो काफ़ी मजबूत की है फ्लिपकार्ट ने। अब आइए अंदर देखते हैं। तो फ्लिपकार्ट की पैकिंग तो काफ़ी मजबूत है। आइए देखिए अंदर में क्या है इसका। ये हेवल्स कंपनी का ये बैग और मुड़ चुका है पैकिंग में। तो इधर आप देख सकते हैं हेवल्स कंपनी का ये HP 15 मॉडल नंबर है। ये 1500 वाट का है। इसमें 2 ईयर की वारंटी भी हेवल्स के द्वारा दी गई है। तो आइए अब देखते हैं पैक के अंदर क्या है। ये देखिए, ये देखिए डब्बे के अंदर और कुछ भी नहीं है। ये है अपना इमर्शन वाटर हीटर ऑटो कट। मॉडल नंबर है HP 15। हेवल्स कंपनी का है। इसके अंदर मुझे ये पैकिंग निकला। थर्मोकोल से काफी अच्छे से पैक किया हुआ है। 16 एम्पियर का हेवल्स का ही बहुत बढ़िया ये 3 प्लग। और इसकी खूबी ये है, यहाँ पे 3 मोड दिया हुआ है, लो, मीडियम एंड हाई। अब एक और वीडियो मैं बना दूंगा इसको कुछ दिन यूज करने के बाद। इसके साथ में और कुछ नहीं मिलता है। ये हेवल्स का वारंटी कार्ड है जो 2 ईयर्स के लिए होता है। ये साथ में लिखा हुआ है। तो धन्यवाद मित्रों, नमस्कार। धन्यवाद मित्रों, आपका दिन शुभ हो। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।